सब लोग तुम्हारी इज्जत करेंगे। बस ये 3 काम कर लो। फर्स्ट, कोई कितना भी बोले, अपने आप को शांत रखो, क्योंकि धूप कितनी भी तेज क्यों ना हो, पर समुंदर को नहीं सुखा सकती। सेकंड, अगर कोई तुम्हारी बेइज्जती कर रहा है तो घबराओ मत, क्योंकि जिस जिस पर दुनिया हंसी है उसने इतिहास रची है। थर्ड, जिंदगी में रिस्क लेना सीखो। हार या जीत की परवाह मत करो, क्योंकि जीत मिले या ना मिले, कम से कम सीख तो मिलेगी। नाच गाना देखने से अच्छा है। दोस्त, मुझे फॉलो कर लो।